Students, we are doing sounds in phonetics. Thank, th की sound. th की sound thank में think, bath, cloth. द की sound this में जैसे there, bath, cloth. जब ई है पीछे तो वो द बन जाता है. BATHE, ये ध्यान रखना है आपने. यू कैन राइट डाउन. न की साउंड नाइस, थिन, नाइन, नून. आई एम गिविंग यू टाइम टू राइट डाउन. प की साउंड प्ले, शार्प, पुल, पास. यू कैन राइट प्रॉपरली. फ की साउंड जब एफ, PH और GH से आती है. फ की साउंड एफ, PH, GH से आती है. नोट कीजिए. फूल, फाइट, फोटो, रफ, फाउंड. रफ में GH से फ की साउंड आई है. यू कैन राइट डाउन. ब की साउंड बेबी, बल्ब, बाइट, ब्रदर. इसकी प्रैक्टिस हम लिखकर ही कर सकते हैं. म की साउंड मून, मैन, वीमेन, वुमेन. यहाँ पे वीमेन का आपने ध्यान रखना है. यू कैन राइट डाउन. य की साउंड जब आती है वाई और यू से यस, य, येलो, फ्यूल, स्टूडेंट, यूनियन. स्टूडेंट वर्ड काफ़ी बार आया हुआ है, आपने अच्छे से ध्यान रखना है. कंफ्यूज नहीं होना. र की साउंड रैट. र की साउंड को आर से लिखा जाता है, स्मॉल लेटर आर. रैट, रिच, ब्राउन, ड्रिंक. ल की साउंड को एल, छोटे एल से लिख. ग्लो, कॉल, क्लीन. व की साउंड वॉइस. वी की साउंड अक्षर व की साउंड वी से ही आती है और हमने वी ही डालना है छोटा. इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. वी की जब वी लेटर आता है तो व की साउंड आती है. वॉइस में वी है, वेन में वी है, वॉल में वी है, वेरी में भी वी है. आपने कंफ्यूज नहीं होना. व की साउंड में डब्ल्यू से भी कई बार व की साउंड आती है, लेकिन वी से जो साउंड आती है वॉइस, वेन, वॉवर, वेरी. डब्ल्यू, डब्ल्यू से लिखते हैं जब डब्ल्यू से व की फॉर्म आती है. व की साउंड डब्ल्यू से आती है, यू से आती है, ओ से आती है, तब हम उसको डब्ल्यू से ही लिखते हैं. वाटर, वॉच, क्वीन, वन, वंस. श की साउंड SHTION से आती है. स की साउंड शिप, वॉश, नेशन, शाय, ब्रश, कैंपेन. स की साउंड ये स्कूल वर्ड काफ़ी बार आया हुआ है, आपने नोट करना है. स्कूल, स्किम, स्किन, सॉइल,
sin, soil। ह की साउंड एच से लिखते हैं। होम, होटेल। हिट, हाइट। अंग की साउंड जब हम नाक से बोलते हैं अंग की साउंड, तो इसको ऐसे लिखते हैं, बिंदी वाली साउंड जो आती है हमारी। इसकी फॉर्मेशन आपने अच्छे से करनी है, ये न नहीं है। अंकल, ये क के साथ आती है जब अंग की साउंड। ट्विंकल, देखिए क आया हुआ है अंग के बाद। थैंक, सिंग, ग और क के साथ आती है ये साउंड। ब्रिंग, ग के पीछे आ रही है, ऊपर क में आई थी इसके साथ। ये क और ग के साथ ही आती है। अंकल, ट्विंकल, थैंक, सिंग, ब्रिंग। नोट कीजिए, अंग के बाद क की साउंड फॉलो हो रही है।